बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल गिला दी फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अगर आपको क्रीमी और चीज़ से भरपूर पास्ता पसंद है तो आज की वीडियो आपके लिए, क्योंकि ये पास्ता एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाना पड़ेगा। क्या आपको भी रेस्टोरेंट जैसा क्रीमी चीज़ी पास्ता घर पर बनाना चाहते हैं तो वीडियो को स्क्रॉल मत कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा और मज़ेदार सा क्रीमी पास्ता, चीज़ी पास्ता इंजॉय कीजिएगा। इसके लिए हमने सबसे पहले ले लिया है बोनलेस चिकन। इसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है। ये देखिए इस तरह के पीसीस जो हैं वो होने चाहिए। इसको करेंगे मैरिनेट, वो भी पैन के अंदर। ग्रिल्ड पैन में हम डालेंगे ये चिकन। इसको करेंगे तमाम मसालों और थोड़े से ऑयल के अंदर मैरिनेट। और मुकम्मल टिप्स एंड ट्रिक के साथ आज हम बनाएंगे इतना क्रीमी और चीज़ वाला पास्ता कि एक लुकमा लेते ही दिल खुश हो जाए। इसमें हम बहुत सारे मसाले नहीं ऐड करेंगे। काली मिर्च पाउडर है, वाइट मिर्च पाउडर है, उसके बाद हल्की सी सुर्ख मिर्च का पाउडर है। इसके अलावा चिली फ्लेक्स थोड़ी सी हमने डाल दी है। और इसके अलावा हम डालेंगे इसमें लेमन और 1 टीस्पून नमक ऐड करेंगे। और इन सब चीज़ों को हम डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और देखें कलर जो है चेंज होना शुरू हो गया है चिकन का। इसमें डालेंगे सॉसेस, सोया सॉस, चिली सॉस और विनीगर डालेंगे हम 1 चम्मच। और बाकी सॉसेज जो हैं 2-2 चम्मच डाल के हम इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आना शुरू हो गई है। इसका मतलब है कि हमारा चिकन जो है ज़बरदस्त सा कुक हो रहा है। और तब तक हमने इसको कुक करना है जब तक ये अच्छी तरह से गल ना जाए, क्योंकि ये छोटे छोटे से चंक्स हैं तो ये गलने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। फ्राई होते होते ये बहुत ज़बरदस्त सा कुक हो जाएगा और बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू के साथ हमारा चिकन जो है तकरीबन रेडी हो चुका है। अब हमने पास्ता बॉईल करने के लिए पानी ले लिया है और इसमें डालेंगे नमक और जस्ट हम इसमें ऑयल थोड़ा सा ऐड करेंगे। पानी को बॉईल आने देंगे। पास्ता हम इसके अंदर डालेंगे। 10 से 12 मिनट में हमारा पास्ता जो है वो कुक हो जाएगा। ये चेक करना है आपने कि ये पास्ता जो है सॉफ्ट हो चुका है, तो इसका मतलब है ये परफेक्ट कुक हो गया है। 2 कप मैंने पास्ता लिया है और इसको अच्छी तरह से हमने बॉईल करना है। और इसके बाद हमने जब निकालना है तो फ़ौरन पानी जो है वो डाल देना ठंडा, ताकि इसकी कुकिंग प्रोसेस जो है वो रुक जाए और बिल्कुल निखरा सा हमारा पास्ता रेडी हो जाए। दूसरे पैन में हमने दे लिया है देसी घी, मैंने लिया है, मक्खन लें तो ज़्यादा बेस्ट है। और इसमें डाल दिया है 1 टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और इसको हम कुक करेंगे तकरीबन 2 मिनट। ये देखें बहुत लहसुन हमारा कुक हो चुका है, कलर इसका चेंज हो गया है और इसको ये खुशबू जो है बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। सिर्फ चंद सादा अज्जा, कम वक्त और नतीजा एक लाजवाब क्रीमी चीज़ी पास्ता ज़बरदस्त खुशबू के साथ। इसमें कलर इसका चेंज हो चुका है। इसमें मैंने डाल दिया है तकरीबन 4 टेबलस्पून जो है मैदे के डाल दिए और इसको अच्छी तरह से हमने कुक करना है। और तब तक कुक करना है जब तक इसकी खुशबू आना शुरू हो जाए कि ये डन हो चुका है। कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इसको तकरीबन 2 से 3 मिनट अच्छी तरह से कुक करेंगे मैदे को, तभी ये परफेक्ट मैदा जो है वो रेडी होगा। कच्चा कच्चा मैदा नहीं रहे। जितना हम इसको अच्छी तरह से कुक करेंगे इसमें डालेंगे हम दूध भी हमने आहिस्ता आहिस्ता डालना है। एट अ टाइम हमने दूध सारा नहीं डालना, आहिस्ता आहिस्ता हमने दूध डालते जाना है। एक दफ़ा ही डालेंगे तो बहुत ज़्यादा गुठलियाँ बन जाएंगी, इसलिए हमने आहिस्ता आहिस्ता डालते जाना है। तकरीबन 1 गिलास मैंने दूध लिया है और मग में लेंगे तो एक बड़ा मग होगा, गिलास लेंगे तो गिलास होगा एक बड़ा। और इसको आहिस्ता आहिस्ता हमने डालते जाना है। हल्की सी अगर गुठलियाँ बन भी जाएं तो आप इसको जैसे जैसे पकाएंगे साथ साथ इसको जो है मिक्स करते जाएं। बहुत ज़बरदस्त थोड़ा सा नमक इसमें डाल दिया और थोड़ी सी आप काली मिर्च या सफ़ेद मिर्च पाउडर, मैंने यहाँ पे सफ़ेद मिर्च पाउडर जो है वो डाल दिया है। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने तकरीबन ½ टीस्पून जो है सफ़ेद मिर्च पाउडर इसमें ऐड किया है। बहुत ही ज़बरदस्त, इतना मज़े का है कि मज़ा आ जाएगा आपको। एक दफ़ा बनाएंगे तो बार बार बनाने को दिल करेगा। जो चिकन मैंने रेडी किया था वो इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया है। ये देखें सॉस हमारी कितनी ज़बरदस्त रेडी हुई है, क्रीमी सी
ज़बरदस्त सी खुशबू इतनी ज़बरदस्त है कि दिल करता है कि हाफ़ कुक हुआ ही हम खा जाएं। और इसमें मैंने डाल दी है शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। इसके अलावा आप चाहें तो इसमें गाजर भी ऐड कर सकते हैं, इसमें चाहें तो बंद गोभी जो है वो भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो डाल सकते हैं। अगर आपको पसंद है ये सब्ज़ियाँ तो आप डाल सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त हमारा चीज़ी पास्ता जो है वो रेडी हो रहा है, क्रीमी एंड चीज़ी और बहुत ही फ्लेवरफुल सा। ये पास्ता देख के तो भूख लगना जो है वो लाजमी है। इसमें मैंने क्रीम डाल दी है, तकरीबन 4 चम्मच मैंने क्रीम के इसमें ऐड कर दिए। और ये देखें, लुक देखें कितनी ज़बरदस्त है, बहुत ही खूबसूरत लुक के साथ हमारा मज़ेदार सा चीज़ी क्रीमी पास्ता जो है वो रेडी हो रहा है। इसमें चिली फ्लेक्स हमने ऊपर डाल दी है और ये देखें लुक और कलर कितना ज़बरदस्त है, बहुत ही मज़ेदार और खुशबू लाजवाब, जायका लाजवाब, कमाल का हमारा चीज़ी क्रीमी पास्ता जो है वो रेडी हो रहा है। आज तो बच्चों के साथ साथ बड़ों की भी ईद हो जाएगी, क्योंकि इस तरह की चीज़ से बच्चे इतना खुश होते हैं, बड़े उससे ज़्यादा खुश होते हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों की भी मौजें लग जाती हैं। इसी दौरान अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर किया करें। ये देखें मैंने यहाँ पे उबला हुआ पास्ता जो है वो डाल दिया। ये देखें बिल्कुल अलग-अलग है, कोई साथ जुड़ा, अगर जुड़ भी जाए तो आज जब आप इसमें डालेंगे, क्रीम में डालेंगे या आप कुक करेंगे इसको दोबारा से किसी चीज़ में डाल के, तो यहाँ पे तो मैं क्रीमी चीज़ी पास्ता बना रही हूँ। जो भी आप बनाएंगे किसी चीज़ में डाल लेंगे, चिकन में डाल रहे हैं, जिसमें भी डाल रहे हैं, तो फ़ौरन से अलग-अलग हो जाएगा, कोई इशू की बात नहीं है। जस्ट आपने ये करना है कि इसमें कुक करते फ़ौरन पानी डाल देना ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस जो है वो रुक जाए। ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त जायके वाला हमारा चीज़ी क्रीमी पास्ता जो है वो रेडी हो चुका है। और देखें लुक देखें कितनी ज़बरदस्त है। आपने मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना है, बनाना भी है। इस पर हम चीज़ डालेंगे, पहले हमने क्रीम डाली थी, अब हमने चीज़ डालनी है। जितनी आपको चीज़ पसंद है डालें, अगर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। चीज़ नहीं है ना डालें, क्रीम नहीं है ना डालें, इनमें दोनों में से जो भी आपको पसंद है वो डाल लें, जो नहीं पसंद वो स्किप कर लें। लेकिन ये है कि आप थोड़ा सा फ्लेवर चेंज करके इस तरह की चीज़ें बनाएं तो बच्चे भी खुश हो जाते हैं, बड़े भी खुश हो जाते हैं। ये देखिए क्रीम जो है हमने इसको चीज़ को मेल्ट कर लिया है। तकरीबन 5 मिनट इसको दम पे मैंने रखा है, 5 से 7 मिनट, और बहुत ज़बरदस्त सी हमारी चीज़ जो है वो मेल्ट हो चुकी है। लुक ज़बरदस्त है और बहुत ही ज़बरदस्त हमारा क्रीमी चीज़ी पास्ता जो है वो रेडी हो चुका है। और इसको करेंगे अब हम डिश आउट। एक मैंने प्लेट ले लिए, इसमें करेंगे हम डिश आउट, बहुत ही ज़बरदस्त जायके के साथ, बहुत ही मज़ेदार और लाजवाब खुशबू के साथ हमारा क्रीमी चीज़ी पास्ता जो है वो रेडी हो चुका है। और आपने ज़रूर ट्राई करना, मुझे कमेंट में बताना भी है मेरी वीडियो आपको कैसी लग रही है, और आप इनको ट्राई भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे, और आप कहाँ से वॉच कर रहे हैं, ये सारी डिटेल जो है आप लाजमी मुझे बताया करें। और कमेंट में ये लाजमी थोड़ा सा लाइक का बटन दबा दिया करें, जब आप कमेंट करते हैं तो लाइक भी दबा दिया करें, बहुत खुशी होती है, ये रिवार्ड होता है आपकी तरफ से, और बनाने वाला का भी दिल खुश हो जाता है जब आप कमेंट अच्छे अच्छे करते हैं, लाइक करते हैं, दिल खुश हो जाता है। ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त सा हमारा पास्ता जो है वो रेडी है। उम्मीद है कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। किसी नई रेसिपी के साथ दोबारा हाजिर होंगे, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।